हिमाचल का एक ऐसा वाटरफॉल जहां नहाने से दूर हो जाती है सभी स्किन प्रॉब्लम्स। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ एनबी वाटरफॉल की, जो सोलन के जयनगर में है। माना जाता है कि यहाँ नहाने से सभी चर्म रोग दूर हो जाते हैं। ये वाटरफॉल सोलन का एक हिडन प्लेस है जहाँ आप अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ जा सकते हैं। एनबी वाटरफॉल से मशहूर ये वाटरफॉल एक धार्मिक स्थान है जिसका नाम निक्कू बाबा जी के नाम पर रखा गया था। ये वाटरफॉल सोलन से 90 किलोमीटर दूर और शिमला से 70 किलोमीटर दूर जयनगर नामक स्थान पर है। और हाँ, ऐसी और रिलेटेड वीडियोस के लिए मुझे जरूर फॉलो कर लें।